नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ घरेलू उपचार बताएंगे जो कि रोजमर्रा की जिंदगी में आपके बहुत काम आ सकते हैं। और ऐसे में अभी लॉकडाउन के समय जब हम घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं और बहुत सारी दुकानें भी नहीं खुली होती हैं, तो हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। और घर में बच्चे 24 घंटे साथ में रहते हैं, तो कुछ ना कुछ चोटें या कोई ना कोई ऐसी छोटी मोटी बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, जिससे हमें बहुत परेशानी होती है। तो इस वीडियो में हम आपको कुछ घरेलू इलाज बताएंगे, उपचार बताएंगे, जो कि आपकी रसोई से ही संभव हो पाएंगे। तो आप इस इलाज को करें। तो ये सभी इलाज बिल्कुल आजमाए हुए हैं और हम अपने रोजमर्रा की जिंदगी में जो परेशानी आती है, इससे बहुत अच्छे तरीके से अपने घर में ही घर बैठे अपने बच्चों का, अपना और अपने आस पड़ोस के लोगों का भी इलाज कर सकते हैं। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा कौन सा उपचार आपको ज्यादा अच्छा लगा और कौन सा आप पहले से जानते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला हम बात करेंगे दोस्तों घाव के बारे में। जैसे कि हमें कभी कट लग जाता है किचन में काम करते समय, या बच्चे ज्यादातर खेलते कूदते समय गिर जाते हैं, तो ऐसे में घाव तो कभी कभी 1-2 दिन में सूख जाता है, लेकिन कभी कोई कोई ऐसा घाव हो जाता है कि बिल्कुल सूखने का नाम ही नहीं लेता है। तो ऐसे में आपको क्या इलाज हम करें कि हमारे लिए काफी हेल्पफुल हो। तो आपको करना क्या है कि बेल की पत्तियां लेना है। तो हमें जो भी चीजें हमारे घर में थी वो मैंने आपको दिखाने के लिए रखी हुई हैं। तो ये बेल की पत्तियां हैं, जो बेलपत्र हम शिव भगवान पर अर्पित करते हैं, वो पत्तियां हैं। ये इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो आपको छोटी छोटी पत्तियां ही लेना है। कहने का मतलब कि जो मुलायम नाजुक सी नरम पत्तियां होती हैं, उन्हीं को आपको कूट लेना है। और जिसमें आप चाय पत्ती कूटते हैं खल्लड़ में, और फिर एक कपड़े से छान के उसका रस निकाल लेना है। बेल के पत्तियों का रस आप कॉटन में डिप कर दें और उस घाव पर आप लगा दें। ये कार्य आप दिन भर में 3 बारी करें। यानी एक बार आपने लगाया, 3-4 घंटे आपने रखा, उसके बाद फिर हटा के उसको हल्का गुनगुने पानी से वॉश कर लिया और फिर रखा। इस तरह से यदि आप दिन भर में 3 बारी करते हैं तो आप देखेंगे कि 24 घंटे के अंदर ही आपको फर्क महसूस होगा। तो इस तरह से घर बैठे आप यह इलाज कर सकते हैं और बड़े से बड़े घाव को आप ठीक भी कर सकते हैं। दोस्तों, घाव जो होता है वह 2 केस में नहीं सूखता है। सबसे पहले तो यदि आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, उन्हें कभी चोट लग जाती है, तो यदि उनके शरीर में शुगर की मात्रा ज्यादा हो जाती है तभी घाव सूखने में प्रॉब्लम आती है। या फिर कोई जेनेटिक प्रॉब्लम होती है तो 2 से 3 महीनों से घाव आपका सूखता नहीं है। तो ऐसे में एक बहुत अच्छा रामबाण इलाज है कि जो कि हमारी दादी लोग इस तरह से करती थी, बहुत अच्छा है, जो कि हम आपको बताना भी चाहते हैं। और आप अपने करीबी लोगों को जरूर ये बताइएगा। आपको ऐसे में करना क्या है, जो ये घाव नासूर बन जाता है एक प्रकार से, उसके लिए ये रामबाण इलाज है। उसके लिए आपको गेंदे का फूल लेना है। तो गेंदे का फूल, ये माला मेरे पास था तो हम आपको ले लेकर आए। ये जो ऑरेंज वाला गेंदे का फूल होता है, ये ज्यादा कारगर। वैसे तो आप कोई भी ले सकते हैं, ये पीले वाले या एक जो लाल वाले आते हैं उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो ये पीले वाले गेंदे के फूल होते हैं ये बहुत ही उपयोगी होता है। इसमें मतलब ऐसे बहुत सारे चीज होते हैं जो हमारे घाव को भरने में, हमारे चेहरे पे दाग धब्बे हैं, कील मुहासे हैं, उनको भी हटाने में बहुत कारगर होते हैं। इनमें बहुत सारे ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं कि हमारी स्किन के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। तो आप ये गेंदे के फूल ले लें, और ताजे फूल हो तो ज्यादा अच्छे हैं। यदि आपको ताजे नहीं मिलते हैं तो सूखे भी आप अरेंज कर सकते हैं, लेकिन जो ताजे फूल होते हैं उनका रिजल्ट जल्दी आपको देखने को मिलता है। तो इन फूलों की जो पंखुड़ियां हैं, जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं, ये पंखुड़ियां हैं। ये पीछे वाला भाग आपको जो काला काला दिख रहा है, इसे हटा देना है। सिर्फ आगे के भाग को आपको लेना है, जो ये पीला वाला भाग है। इससे आपको, जैसे 2 गेंदे के फूल आपने लिए और ये आगे की पंखुड़ियां निकाल लिया, और इसको अच्छे से आपको, चाहे आप मिक्सी में पीस लें, चाहे एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लें, लेकिन पानी का इस्तेमाल आप ना करें। इसी तरीके से पानी का इस्तेमाल आपको बेल की पत्तियों में भी नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। और इस पे आपको मिलाना है हल्दी। जैसे कि आपका 2 चम्मच ये गेंदे के पेस्ट तैयार होता है, तो उसमें आधा चम्मच आपको हल्दी मिला लेना है। और इसमें आपको मिलाना है गोमूत्र, जो गाय का पेशाब होता है, उससे इसको एक अच्छा सा पेस्ट आप तैयार कर लें। गोमूत्र बहुत ही हेल्पफुल होता है
किसी भी घाव को भरने में। और बहुत सारे उसमें भी ऐसे गुण होते हैं जो हमारे लिए हेल्पफुल होता है, लेकिन बहुत सारे लोग इसका सेवन भी करते हैं। लेकिन जैसे सेवन करने में बहुत सारे लोगों को परेशानी होती है, लेकिन ये घाव के लिए तो आप कर ही सकते हैं। और इसको आप एक अच्छे तरीके से तीनों चीजों को आपस में मिक्स कर लें और एक पेस्ट जैसा तैयार करके उस घाव पर आपको लेप करना है। और ये भी कार्य आपको दिन भर में 3 बारी करना है। इस तरह से आप करें, आप देखेंगे कि 5 से 6 दिनों के अंदर आपको रिजल्ट समझ में आने लगता है। दोस्तों जब भी ये बनाएं तो आप ताजे गाय का मूत्र लेकर आए, उससे आप तैयार करें। इस तरह से आप घर बैठे नासुर हुए घाव को भी भर सकते हैं, बहुत अच्छा इलाज हो सकता है। और ये जो औषधीय गुण होते हैं, हमारी जो आयुर्वेदिक चीजें होती, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। यदि आपको फायदा नहीं करेंगी तो नुकसान भी नहीं करता, लेकिन फायदा तो 100% ही करेगा, आप इसमें कोई संदेह नहीं है। तो इस तरह से घर बैठे आप अपने घाव का इलाज कर सकते हैं। दूसरी बात हम करेंगे जलने के लिए, जैसे किचन में काम करते समय या फिर बच्चे अपना प्रोजेक्ट तैयार करते रहते, तो ऐसे कोई प्रोजेक्ट होते हैं जिसमें हमें माचिस वगैरह का प्रयोग करना होता है, तो कभी कभी बच्चे बहुत ज्यादा जल जाते हैं। तो आपको करना क्या है कि जब भी आपके घर में कोई भी व्यक्ति जल जाता है तो आपको आलू लेना है, जो हम रसोई में इस्तेमाल करते हैं ये आलू है, और इसे पहले से अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए, क्योंकि इसमें धूल मिट्टी लगी रहती है और किसी घाव पे हम यूज करेंगे तो इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इसलिए आपको पहले से वॉश कर लेना। और इसके जो छिलके वाले पार्ट है आपको हटाना नहीं, छिलके वाले आलू आप इसे कद्दूकस कर लें। कद्दूकस करने के बाद उस आलू को आप चाहें तो पूरा ही आलू ले लें, या फिर उसके रस को आप कॉटन में लेके उस जले वाले स्थान पे आप लगा लें। लगाने पर दोस्तों थोड़ा सा जलन होती है, लेकिन आप ये समझें कि जब आप इसको लगा लेंगे तो ना ही आपके छाले पड़ेंगे और ना ही इस जले का निशान आपके शरीर पर रहेगा। बहुत ही अच्छा उपाय है, आप इसे जरूर अपने घर में आजमाया करें। और यदि आप इतना नहीं करना चाहते हैं तो आप पेस्ट ले सकते हैं, जो हमारे सभी के घर में होता है। ये कोलगेट सबके घर में रहता है, तो आप ये कोलगेट मंजन भी उसके ऊपर लगा सकते हैं। ये भी काफी अच्छा होता है। इसको भी लगाने से थोड़ा सा जलन आपको तुरंत ज्यादा महसूस होगा, लेकिन आप उसे फूंक मार दें या पंखा कर सकते हैं और 2 से 3 सेकंड के बाद ये जलन समाप्त हो जाती है और आपका जो जलने का वहां पे जलन होती है काफी शांत हो जाता है, क्योंकि इसके अंदर पेपरमेंट वगैरह होता है तो काफी हेल्पफुल होता है। इस तरह से इन सभी का इस्तेमाल करके आप अपने जले हुए स्थान को बहुत अच्छे तरीके से ठीक कर पाते हैं। तो एक बहुत ज्यादा समस्या आती है जो कि दांत में दर्द होने की। ज्यादातर लोगों को, कोई भी उम्र के बच्चे हों या फिर बड़े हों, उन्हें दांतों में दर्द बहुत जल्दी होने लगता है। तो करना क्या है कि आपकी रसोई में जो लौंग होता है, हम मसाले में इस्तेमाल करते हैं या फिर पूजा मंदिर में भी आप इस्तेमाल करते हैं। ये लौंग है, आप देख सकते हैं ये लौंग है। तो आपको इसे लेके अपने दांतों के बीचों में रख लेना। जहाँ पे आपको दर्द हो रहा है ये लौंग है, और जहाँ पे दर्द हो रहा है उसी के बीच में आपको दबा लेना है। या फिर आपके पास लौंग का तेल हो तो कॉटन में डिप करके वहां पे आप रख लेंगे। कीड़े लगने की वजह से दांतों में जब भी दर्द हो तो लौंग या फिर हींग, 2 में से कोई एक चीज यदि आप उस स्थान पर रख लेंगे तो आपको काफी हद तक राहत मिलती है। और फिर जब आपको मौका लगे तो आप डॉक्टर से चेकअप करा के उनका इलाज कर सकते हैं। और कभी कभी एक समस्या क्या होती है कि हमारे जो मसूड़े होते हैं, गम ब्लीडिंग होने लगती है, मसूड़े से खून आने लगता है, या फिर आपको ठंडा या गर्म, जैसे कभी ठंडा पानी पिया या फिर आपने चाय पिया तो दांतों में लगते हैं। तो क्या होता है कि दांतों में एक लेयर होती है कैल्शियम की, जिसे आम भाषा में पॉलिश कहा जाता है, और वो लेयर उतर जाती है तो भी हमारे दांतों में ठंडा या गर्म पानी लगने लगता है। तो ऐसे में आपको अपने रोजमर्रा का जो पेस्ट होता है उससे पहले आपको पर डे सुबह और शाम थोड़ा सा सरसों का तेल और थोड़ा सा सेंधा नमक और थोड़ा सा हल्दी, तीनों चीजों को आपस में मिक्स करके एक पेस्ट तैयार करना है और उसकी मसाज अपने दांतों में देना चाहिए। यदि आप पर डे इस तरह से करते हैं तो आप देखेंगे 10 से 15 दिनों के अंदर ही आपको दोनों प्रॉब्लम से निजात मिलेगी। आपको गम ब्लीडिंग हो रही है या फिर आपके दांतों में ठंडा गर्म पानी लग रहा है, दोनों से आपको बहुत जल्द निजात मिलती है। बहुत ही अच्छा इलाज होता है और इस इलाज को आप करके तब हमें आप कमेंट करिएगा कि आपको कैसे इसका रिजल्ट मिलता है। तो इस तरह से आप घर बैठे बहुत सारी छोटी मोटी परेशानियों से आप अपनी रसोई की चीजों का ही इस्तेमाल करके अपना इलाज स्वयं कर सकते हैं।
दोस्तों मैंने अपने चैनल पर एक घरेलू मंजन भी बताया है कि घर की चीजों से आप एक बहुत अच्छा पेस्ट तैयार कर सकते हैं जो कि आपके दांतों के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है। तो वह वीडियो आप हमारा जरूर देखें, हम कमेंट में लिंक उसका दे देंगे, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे पिंपल्स की, जैसे कि टीनेज में या फिर आप 40+ में भी हो तो भी ऐसे पिंपल की समस्या सबको होने लगती है। इसके लिए बहुत ही अच्छा है कि आप अपने खाने पीने में कोई बदलाव लाएं। जैसे आप मिर्च मसाले की चीजें बहुत खा रहे हैं या तली भुनी या फिर खट्टी चीजों को सेवन ज्यादा करने से भी पिंपल्स आते हैं। तो अपने खाने में आप चेक करें कि आप क्या चीजें एक्स्ट्रा ले रहे हैं, इसकी वजह से आपको पिंपल आ रहा है। दूसरा, मान लीजिए आपको आ ही गया है तो आपको लौंग, जो अभी मैंने आपको दिखाया दांतों के लिए, लौंग का पेस्ट तैयार कर लें। इसे पानी में भिगो दें, उसके बाद इसे एक पेस्ट बना लें और उसी पिंपल के ऊपर ही आपको लगाना है। जहां पे पिंपल है उसी टिप पे आपको लगाना है। इस तरह से यदि आप लगाते हैं तो आप देखेंगे कि 2 से 3 दिनों बाद ही ये पिंपल आपके डाउन हो जाएंगे और धीरे धीरे वहां से हट जाएंगे। और एक बहुत अच्छा इसका भी इलाज है कि आप इसके ऊपर विक्स या फिर बाम लगा सकते हैं। जो विक्स वेपोरेप हम लोग लगाते हैं, यूज करते हैं, इसे भी आप टिप पर ही लगाएंगे। आप देखेंगे कि 1 दिन के अंदर ही आपके ये जो पिंपल्स हैं डाउन होने लगते हैं। कभी कभी कोई लोग कोलगेट पेस्ट भी लगा लेते हैं, लेकिन कोलगेट पेस्ट से क्या होता है कि वो पिंपल्स वहीं पे गांठ बन जाते हैं और फिर बाद में उसका दाग आता है। तो ये पेस्ट वाला उतना अच्छा कारगर इलाज नहीं है। लेकिन ये जो विक्स वेपोरेप लगा सकते हैं या फिर आप बाम भी वहां पे लगा सकते हैं, इनका क्या होता है कि दाग नहीं पड़ता है लास्ट में। तो इसलिए आप इनमें से कोई भी एक इस्तेमाल करें, आपको पिंपल से काफी निजात मिले। अगला टिप है खांसी को लेकर। जैसे अभी बदलते हुए मौसम में सभी को ज्यादातर सर्दी जुकाम होता है और फिर जब हम सर्दी जुकाम का इलाज कर लेते हैं तो वो खांसी का रूप ले लेती है, यानी कि हमारे फेफड़े में कफ जम जाता है और फिर उसी के कारण हमें कभी सूखी खांसी आने लगती है। तो इसके लिए बहुत अच्छा उपाय है, जब भी आपको सूखी खांसी आए तो पहले तो आप सेंधा नमक और पानी गुनगुना करके सुबह शाम सिप लेकर यदि पिएंगे तो आपके फेफड़े में, आपके सीने में जो कफ जमा होता है वह धीरे धीरे बलगम के रूप में बाहर आने लगता है। और दूसरा इसका इलाज है दोस्तों कि आपको शहद की चाय पीनी चाहिए। शहद, हनी टी आप पीते हैं तो भी आपके सीने में यदि बलगम जमा हुआ है काफी दिनों से तो धीरे धीरे वह छटने लगता है और आपके खांसी में आराम मिलता है। ये तो हो गया कि हम अपने शरीर से जो एक्स्ट्रा हमारे फेफड़े में जम गया है बलगम, वो कैसे निकालें। और खांसी में तुरंत इलाज के लिए आपको करना क्या है कि आपको छोटी इलायची लेनी है। जो छोटी इलायची हम मसाले में यूज करते हैं उसे आपको भून लेना है। ऐसा रोस्ट करना है कि जो ऊपर का छिलका होता है वह जो है ब्राउन हो जाएगा और उसके बाद छिलके हटा के अंदर का जो बीज हो उसका पाउडर बना ले और उसके ऊपर वही शहद, जो आप उसका चाय बनाएंगे, शहद लेके उसका एक पेस्ट तैयार कर ले और सोते समय दोपहर में या फिर रात को आप उसे चाट लें। और फिर ध्यान रखें कि आपको पानी नहीं पीना है। यदि आप पानी पिएंगे तो उसका असर खत्म हो जाएगा। तो बस इस बात का ध्यान दें। और बड़ी इलायची भी ले सकते हैं, छोटी या बड़ी कोई भी इलायची भून कर उसका पेस्ट बनाएं और उसमें शहद मिलाकर उसे सेवन करें। इससे आपकी खांसी में काफी राहत मिलता है। और दोस्तों कभी कभी बहुत सारे लोग अदरक के रस में भी शहद मिलाकर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये उतना हमारे लिए कारगर नहीं होता है। इसका भी वही कारण होता है कि तुरंत तो हमें आराम मिल जाता है, लेकिन बाद में क्या होता है कि इसमें भी जो हमारे फेफड़े में कफ जमा होता है वह बाहर नहीं निकल पाता है। अदरक की वजह से वो वहीं पे ब्लॉक हो जाता है। तो ऐसा कोई भी कार्य हम ना करें जिससे हमें बाद में परेशानी हो। इसलिए आप कोशिश करें कि जो आपके सीने में जमा है कफ, सर्दी रुक गई है, उसी की वजह से हमें खांसी आती है, तो आप ऐसा इलाज करें कि आपका जो कफ हो वह बाहर निकले। तो दोस्तों इस तरह से आप घर बैठे बहुत सारी बीमारियों का इलाज स्वयं कर सकते हैं और अपने परिवार का भी इलाज कर सकते हैं और अपने फैमिली फ्रेंडों को बता भी सकते हैं। यदि आपको स्वयं को लाभ होगा तो आप किसी और को भी सजेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी रसोई की चीजों का इस्तेमाल करके अपना इलाज करें। यदि हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें नए वीडियोस के लिए। थैंक यू।